डबल आई है यार, ये दुनिया बनता है। You can also buy cages by the factories and their food from this albino हैमस्टर डिनर और भी कलर कितना दूर ये असली में प्यारी लगी है ना। भाईजान ये पेड़ बता ये 14,000 से स्टार्ट है। ये वाला जो आप देख रहे हैं ये 1.5 लाख रुपए। ये तो माजिद ने पाला वाला ये वाला बस आ गया, बस तुमने भगा दिया उसमें, बहुत हो गया तुम्हारा। ये कनेरी के वो काम वो नहीं अच्छा, वो कितने की आती है? क्या नाम बताया? कनेरी कनेरी। बहुत अच्छा रहा। कैसे हैं आप? ठीक है, चिल्ला के लिए बना लूँ बात में। हाँ चलो ना, तुमको दिखाता हूँ। देखो कैसे बोल रहे हैं, सारा हाथ नहीं लगाना, कह रहे काटते हैं।
सर का बोला इसके सर पे भी हुआ है शाम में सेम होगा नहीं ये ना बन रही है अब आगे जाओ इसको देख के आ रहा है ये भी है क्या हो गया हाँ अभी पप्पी भी होगा सेलेक्ट करो कौन सा मेरी पाकिस्तानी पाई जाती है क्या? भाई ये सारी यूएसए इंपोर्ट हुई है सारी की बनी यूएसए ये बैड कैटेगरी एनिमल्स है ये ब्रिकेट आएगा नहीं इसकी क्या चार्जेस है ये 4.5 ये सेल होगी 4.5 इसके चार्जेस कितने हैं किसके ये सेल होगी और वो ये नहीं है ये इसके 4.5 लाख ये 4.5 लाख की सेल होगी इसका क्या नहीं यार उसको दूसरा चाहिए इसलिए इसमें बड़ा टेक बुक लेके आए थे कल वो सारे वो क्या कहते हैं 8 लाख में से लावे टैग तो भाई आते हैं टैग तो भाई आते हैं वो चेक करो लेदर ये मेरे ही पाले में हमारे पास बहुत यार ये अच्छा है ना भाई